आज देखिए साहिल कुमार यादव क्यों मिलाने वाला है। ये देख रहे हैं ना, देख रहे हैं आप लोग। कितने मिनट में बना लेगा भाई? 1 से 1.5 मिनट कंप्लीट करो, उसके बाद तुम्हें कुछ गिफ्ट दिया जाएगा। ये लो, बिगाड़ के दीजिए। अच्छा इसे बिगाड़ के देना होगा, खुद बिगाड़ो। हाँ ये देखिए गाइस क्यों बिगड़ चुका है। दिखाओ, ऊपर दिखाओ पहले। ये देखिए, चलिए अब रुकिएगा ना, अभी थोड़ा सा 60 हो जाने दीजिए। उसके बाद जब बोलेंगे स्टार्ट तब आप स्टार्ट करना। 1 2 3 स्टार्ट। गाइस लग तो नहीं रहा है कि बन पाएगा इससे। फास्ट साहिल, फास्ट, जल्दी। काफ़ी सीरियस मूड में है गाइस। आपका आधा मिनट जा चुका है। आपका 1 मिनट जा चुका है साहिल, जल्दी जल्दी, फास्ट। वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें और लाइक करें। ओके, देखिए गाइस काफ़ी टेंशन में। हमें नहीं लगता है कि हो पाएगा। ओहो, हो गया। आज इसे डेयरी मिल्क दिया जाएगा और 1.5 मिनट में ही ये कंप्लीट कर दिया गाइस। अच्छा लगा। टाइम तो 2 मिनट लिया मगर कंप्लीट 1.5 मिनट में किया। आज का विनर साहिल कुमार यादव।